अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या आप भी अपने कूलर के इस वाटर पंप से तंग आ चुके हैं? ये बार बार खराब हो जाता है ना, और जैसे ही 12 वोल्ट से थोड़ा सा भी ज्यादा करंट मिलता है ये फौरन ही दम तोड़ देता है। लेकिन अब परेशान होना छोड़ दें, क्योंकि आज मैं आपके लिए एक ऐसा जबरदस्त हल लेकर आई हूँ कि अगर आपने मेरा ये तरीका अपना लिया तो आपके कूलर का वाटर पंप कभी खराब नहीं होगा। ये बिल्कुल लाइफ टाइम बन जाएगा। सिर्फ यही नहीं, इससे पानी का प्रेशर भी बहुत तेज हो जाएगा, जिससे आपका कूलर एकदम ठंडी ठंडी हवा देगा और ये पंप जिंदगी भर चलेगा। ये पंप 9 वोल्ट से लेकर 16 वोल्ट तक आराम से झेल जाएगा और खराब नहीं होगा, बस चलता ही रहेगा। तो फिर ये जादुई वाटर पंप कैसे बनाना है? तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं बिना कोई बकवास के। अब ये देखिए, ये जो वाटर पंप आपको नजर आ रहा है ये खराब हो चुका है, लेकिन इसे बिल्कुल भी फेंकना नहीं है। सबसे पहले इसका ढक्कन खोल दें और इसके नीचे जो ये स्टैंड लगा हुआ है इसे भी निकाल देंगे। अब एक स्क्रू ड्राइवर लें और इसकी मदद से इसे पूरा खोल दें। ये खुल गया। बस अब इसके अंदर से ये पर भी बाहर निकाल लें। अब हमें चाहिए एक ब्लेड, तो ब्लेड की मदद से इसको यहाँ से पूरा काट दें, बिल्कुल ऐसे जैसे मैं काट रही हूँ। बस हमें सिर्फ ये नीचे वाली प्लेट चाहिए थी, जो अब हमें मिल चुकी है। इसके बाद ये जो पर लगे हुए हैं इनको भी इस शाफ्ट से अलग कर दें। याद रहे, हमें ये पर बिल्कुल सही सलामत चाहिए। तो अब आप देख सकते हैं कि ये पर हमें बिल्कुल अलग और साफ सुथरे मिल चुके हैं। अब ये देखिए, ये जो मेरे हाथ में है ये बारिश की छतरी का रॉड है। इस रॉड को इस जगह पर आर पार होना चाहिए, लेकिन ये सुराख आर पार नहीं है। तो हम क्या करेंगे, एक ड्रिल मशीन की मदद से इस सुराख को आर पार कर लेंगे। अगर आपके पास ड्रिल मशीन नहीं है तो बिल्कुल परेशान ना हो, आप इस रॉड को चूल्हे पर थोड़ा सा गर्म करें और फिर इस सुराख में डाल दें। ये गर्मी से खुद ही आर पार हो जाएगा। मेरे पास तो ड्रिल मशीन मौजूद है, इसलिए मैं जल्दी से इससे सुराख कर लेती हूँ। ये देखिए, सुराख अब बिल्कुल आर पार हो चुका है और ये रॉड अब इसके अंदर आराम से आगे पीछे जा रहा है। अब आपने इस पर को इस रॉड पर लगाना है और इसके बाद इस पर अच्छी तरह से मैजिक लगा देनी है। याद रहे, पर की दोनों साइडों पर अच्छी तरह से मैजिक लगानी है, ताकि ये रॉड के साथ बिल्कुल मजबूती से फिक्स हो जाए और अपनी जगह से हिले ना। अब हमें चाहिए एक लकड़ी का छोटा सा टुकड़ा जो इस प्लेट के साइज का हो। तो हम एक ब्लेड लेंगे और इसकी मदद से लकड़ी का एक छोटा सा टुकड़ा काट लेंगे। लीजिए, टुकड़ा तो हमें मिल गया, लेकिन जब हम इसे इस प्लेट पर बिठाते हैं तो ये पूरा फिट नहीं आ रहा। तो इसका हल ये है कि रेगमाल या किसी सुहान की मदद से इस लकड़ी के किनारों को साइडों से थोड़ा सा रगड़ लें, ताकि ये हल्का सा छोटा हो जाए और प्लेट के अंदर बिल्कुल बराबर बैठ जाए। ये देखिए, अब ये प्लेट के अंदर कितने अच्छे से फिट हो गया है। अब इस लकड़ी के दोनों साइडों पर हमने मैजिक लगानी है। मेरे पास ये चाइना वाली मैजिक है, जो मार्केट से सिर्फ 60 रुपए में मिल जाती है। आपके पास कोई भी मैजिक हो वो काम कर जाएगी। मैं ये चाइना मैजिक इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत जल्दी, सिर्फ 2-3 मिनट में ही बिल्कुल सख्त हो जाती है और सूख जाती है। अब इस प्लेट की दूसरी साइड पर देखिए, यहाँ हम सुराख के लिए एक छोटा सा निशान लगा देंगे, ताकि बाद में हमारी पर इस जगह पर बिल्कुल सही बैठ सके। अब हम इस लकड़ी पर सुराख करेंगे, लेकिन याद रहे, ये सुराख आपने आर पार नहीं करना, बस जितना निशान मैंने आपको बताया है उतना ही सुराख करना है। ड्रिल मशीन का ये बुरमा देख रहे हैं ना आप, बस इतना सा ही सुराख कर दें। तो देखिए, सुराख अब बिल्कुल हो चुका है और हमारा ये पर अब इस जगह पर आराम से बैठ रहा है। अब ये जो वाटर पंप की ऊपर वाली बॉडी है, इसके अंदर हम ये रॉड डालेंगे। इसके बाद इसकी दूसरी प्लेट भी रख देंगे, जिसमें हमने अभी लकड़ी लगाकर सुराख किया था। तो बस इस वाटर पंप को इस तरह आपस में फिट कर दें और फिर स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसके सारे पेच अच्छी तरह टाइट कर दें। पेच टाइट करने के बाद एक बार इस रॉड को हाथ से घुमाकर जरूर चेक कर लें कि ये अंदर बिल्कुल फ्री घूम रहा है या नहीं। ये देखिए, ये बिल्कुल ठीक है, यानी जब मैं इस रॉड को ऊपर से घुमाती हूँ तो इसका नीचे वाला पर भी साथ घूम रहा है। तो जनाब, हमारा वाटर पंप अब तैयार हो चुका है। अब हमें चाहिए ये छोटी सी डीसी मोटर। ये मार्केट से आपको आराम से सिर्फ 300 रुपए में मिल जाएगी। और इसके साथ हमें चाहिए एक लॉलीपॉप का पाइप। अगर आपके पास लॉलीपॉप का पाइप ना हो तो कोई भी पुराना बॉल पॉइंट ले लें और उसे खोलकर उसके अंदर वाला जो पतला पाइप होता है वो निकाल लें। अब इस बॉल पॉइंट के पाइप के अंदर एक छोटा सा स्क्रू घुमाएं, ताकि इस पाइप का सुराख थोड़ा सा बड़ा हो जाए, और फिर इस पाइप को इस मोटर की शैफ्ट पर चढ़ा दें। ये अगर थोड़ा सा भी ऊपर चढ़ गया तो हमारा काम हो जाएगा। ये देखिए, हमने मोटर की शैफ्ट पर ये बॉल पॉइंट का पाइप फिट कर दिया है। अब मोटर को फिट करने के लिए हमें लोहे की ये 2 पत्रियां लेनी है। याद रहे, ये जस्ती पत्रियां होनी चाहिए, क्योंकि इनको कभी जंग नहीं लगता।
इन पतरियों के सिरों पर हमने छोटे छोटे सुराख कर लिए हैं ताकि मोटर के ऊपर पेच टाइट किए जा सके। तो अब देखिए, स्क्रू ड्राइवर की मदद से हमने मोटर के साथ ये दोनों पतरियां मजबूती से लगा दी हैं। अब वाटर पंप की बॉडी को इसके साथ रखकर पतरियों पर निशान लगा लेंगे ताकि हम इन पतरियों को ऊपर की तरफ मोड़ सके ताकि मोटर पंप के बिल्कुल ऊपर फिट आ जाए। तो अब देखिए, प्लास की मदद से मैं इन पतरियों को ऊपर की तरफ मोड़ देती हूँ, बिल्कुल ऐसे। अब हमने वाटर पंप के इस रॉड को पाइप के अंदर अच्छी तरह से घुसा देना है। अगर रॉड थोड़ा ज्यादा भी अंदर चला जाए तो कोई मसला नहीं, आप अपनी जरूरत के हिसाब से इसे सेट कर लें। अब इस पाइप और रॉड के जोड़ पर थोड़ी सी अल्फी लगा दें ताकि ये आर्जी तौर पर वहीं रुक जाए। जब अल्फी थोड़ी खुश्क हो जाए तो इस जोड़ के ऊपर मजबूत धागा लपेटना शुरू करें। पंप की शाफ्ट को घुमाते जाएं, धागा लपेटते जाएं और साथ साथ अल्फी डालते जाएं ताकि धागा बिल्कुल पक्का हो जाए, बिल्कुल इसी तरह जैसे मैं कर रही हूँ। अब एक जरूरी बात, क्योंकि अल्फी पानी में रहने से कुछ वक्त के बाद उखड़ जाती है, इसलिए इस धागे के ऊपर हमने अच्छी तरह मैजिक जरूर लगानी है ताकि हमारी अल्फी और ये जोड़ पानी से बिल्कुल महफूज हो जाएं। बिल्कुल इसी तरह मोटर की शाफ्ट पर भी हम पहले धागा लपेटेंगे, फिर अल्फी लगाएंगे और आखिर में इसके ऊपर भी मैजिक लगा देंगे ताकि ये हिस्सा भी हमेशा के लिए पक्का हो जाए। अब वाटर पंप के इस बड़े सुराख को देखिए जहाँ से पानी अंदर जाता है। इसका ऊपर वाला ये हिस्सा थोड़ा सा फालतू है, हम इसे काटकर छोटा कर देंगे ताकि अगर पानी का लेवल कम भी हो तब भी पानी आसानी से वाटर पंप के अंदर जा सके। चूंकि इसका सुराख पहले बहुत ऊपर था, इसलिए ब्लेड की मदद से हम जल्दी से इसे काट लेते हैं। अब छुरी की मदद से इस कटे हुए टुकड़े को रॉड से बाहर निकाल देते हैं। अब लोहे की पतरी को इस वाटर पंप के ऊपर रखकर निशान लगा लेंगे ताकि जो फालतू लोहा है उसे काटकर अलग कर दें। ये देखिए, फालतू लोहे को हमने काट दिया है। अब वाटर पंप के ऊपर पहले लकड़ी का एक छोटा सा टुकड़ा रखेंगे, फिर इसके ऊपर ये लोहे की पतरी रखेंगे और इस पतरी के दोनों साइडों पर दो छोटे छोटे सुराख कर लेंगे। सुराख होने के बाद स्क्रू ड्राइवर से स्क्रू अच्छी तरह टाइट कर देंगे। लीजिए, हमारा वाटर पंप अब मोटर के साथ बिल्कुल मजबूती से फिक्स हो चुका है। तो देखो दोस्तों, हमारा जबरदस्त वाटर पंप बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। चलिए अब जल्दी से इसको पानी में डालकर टेस्ट करते हैं। वाओ, आप खुद देख सकते हैं कि ये कितना तेज और ज्यादा पानी फेंक रहा है। इसने तो सेकंडों में बाल्टी खाली कर दी। हमारा ये तजर्बा 100% सफल रहा। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और हाँ, अगर आपके दिमाग में कोई भी सवाल या डाउट है तो आप नीचे कॉमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं किसी और नई और जबरदस्त वीडियो में। अल्लाह हाफिज।